फ्रेंड्स, मेरा नाम ज़हूर अहमद है और आप देख रहे हैं ज़हूर टीवी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक और बहुत मज़े की ऐप्स लेके आया हूँ जिसके ज़रिए आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलो फ्रेंड्स, देखते हैं कि वो ऐसी कौन सी ऐप्स है। इसके लिए हम जाएंगे प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में यहाँ पे हम सर्च करेंगे माय नेम फ्रेंड्स। यहाँ हमारे पास बहुत सारी आ जाएंगी, हमें यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ये इंस्टॉल की हुई है, बस आपने इसको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। चलो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसे रिंगटोन्स बनती है। आप अपने नाम की रिंगटोन्स बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। आपने यहाँ पे माय रिंगटोन्स में आके इस प्लस वाले यहाँ पे क्लिक करना है। नाम यहाँ पे लिख सकते हैं, जो आपका नाम होगा। मैं अपना नाम लिखता हूँ। ये हो गया। नीचे आप आके म्यूज़िक पे जाना, कोई भी म्यूज़िक लगा सकते हैं। इसके अपनी भी है, गैलरी में से भी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ मैं सेलेक्ट करता हूँ किसी एक पे। तो ये हो गया। और वॉइस पे आप आके जो है ना, मेल फीमेल जो भी लगाना चाहते हैं, मैंने फीमेल पे यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। इसको प्ले करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि कितनी मर्जी की रिंगटोन्स बनती है अपने नाम की। आप कॉल आएगी तो आपको नाम से आपके अपने नाम से कॉल आएगी आपको। तो आप जो है ना, इसको जब यहाँ पे अपनी रिंगटोन आप बना ले तो यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना फिर। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।